औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आने वाले तमाम मोअज़्ज़िज़ मेहमानों को खुशामदीद। वेलकम टू द चिक मीडिया सेंटर। मैं आप लोगों को बताता चलूं कि आज का जो इवेंट है ये बड़ा ही ख़ास इवेंट है। आज हम लोग चिक ब्रांड की रेफ्रिजरेटर जो है वो इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं मार्केट में। जी हाँ, ये पाकिस्तान की पहली रेफ्रिजरेटर है चिक ब्रांड की, जो कि आज हम लोग यहाँ पे इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं। और इस इवेंट के ऊपर जो आज के हमारे स्पेशल गेस्ट हैं, मिस्टर रायन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। ही इज़ द CEO चिक फैक्ट्री। और इसके अलावा हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं मिस्टर स्पार्क, ही इज़ द GM ऑफ चिक ब्रांड। इसके अलावा मिस्टर शाहिद अली, मैनेजर ऑफ क्वालिटी ऑफ द चिक ब्रांड। इस इवेंट की तकरीब को मज़ीद आगे बढ़ाते हुए मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि चिक एक इंटरनेशनल ब्रांड है और ग्लोबल मार्केट ऑस्ट्रेलिया, मिडल ईस्ट, इन तमाम ममालिक में, यूरोप समेत एक ऑलरेडी वेल एस्टेब्लिश ब्रांड है। और आज हम लोग चिक ब्रांड को जो है इसकी रेफ्रिजरेटर को यहाँ पाकिस्तान में इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं। तो जी, अगर बात की जाए चिक रेफ्रिजरेटर की प्रोडक्शंस के हवाले से, तो यहाँ पे पाकिस्तान में हमारे पास हाईली क्वालिफाइड इंजीनियरिंग स्टाफ और इसके अलावा लेटेस्ट और एडवांस जो है वो असम्बलिंग और मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं और डिफरेंट क्वालिटी चेक्स हैं जो कि चिक रेफ्रिजरेटर की क्वालिटी को इंश्योर करेंगे कि वो एक ड्यूरेबल और एक अच्छी पायदार रेफ्रिजरेटर चिक के सारिफीन तक पहुंचाई जा सके। तो जी, अगर रेफ्रिजरेटर की बात की जाए तो एक होल रेंज जो कि हम लोग अपने तमाम सारिफीन को प्रोवाइड करेंगे, जो कि 9 क्यूबिक फीट से लेके 22 क्यूबिक फीट तक डिफरेंट साइज़ में ये अवेलेबल है। कस्टमर्स अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक, अपनी फैमिली साइज़ के मुताबिक जो है वो अपने रेफ्रिजरेटर्स को सेलेक्ट कर सकते हैं। और इसके अलावा एडवांस टेक्नोलॉजीज़ जिसमें अब -32 डिग्री कूलिंग टेम्परेचर टेक्नोलॉजी और इसके अलावा फुल डिजिटल इन्वर्टर रेफ्रिजरेटर्स जैसी टेक्नोलॉजीज़ हम लोग मुतारिफ़ करवा रहे हैं। और इसके अलावा मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक और बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ कि हम लोग साइड बाय साइड रेफ्रिजरेटर्स भी मार्केट में इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं। So viewers, now I would like to invite Mr. Rayn to say some message to the audience. Good afternoon, our best media friend and CHiQ brand Pakistani fans. Thanks a lot for attending this event. Today, I'm excited to announce that the international brand CHiQ now launching refrigerators. CHiQ is one of the elegant, romantic, and smart brands. The pronunciation is similar to French language chic. CHiQ also is a very popular brand in the world, in the global market. Plus more is CHiQ Refrigerators brand slogan. We are offering more design, more quantity, more warranty, more energy saving, more healthy and more fresh to our consumers. CHiQ refrigerators are designed by Europe, such as the best elegant glass door, which can perfectly match with your home interior design. CHiQ refrigerators also having the best features such like fully digital converter, -32 degree cooling technology to keep the food fresh and healthy. As one of the international brands, CHiQ has responsibility and strength to provide top quality and fantastic product experience and best warranty policies. In the end, we sincerely wish CHiQ may provide a better life for Pakistani fans. We believe CHiQ refrigerator is your best choice. Let's CHiQ, let's plus more. Thank you. Shukriya. Thank you so much, Mr. Rayn. Now, moving forward, I would like to invite the respected Mr. Shahid Ali, the quality manager of CHiQ Factory, please. जी, अस्सलाम वालेकुम to everyone. I am Shahid Ali, manager quality refrigerator CHiQ Factory. If I talk about
quality of the refrigerator. तो चिक जो रेफ्रिजरेटर प्रोड्यूस कर रहा है ये यूरोपियन स्टैंडर्ड्स के मुताबिक बना रहा है। इसके अलावा चिक ना सिर्फ ISO के स्टैंडर्ड्स को फॉलो करता है बल्कि IEC के जो कि इंटरनेशनल इलेक्ट्रोटेक्निकल स्टैंडर्ड्स हैं उनको भी फॉलो कर रहा है। इसी तरह से चिक की जो प्रोडक्शन लाइन है, असेंबली लाइन है, वो एडवांस लाइन है और इसकी जो टेस्टिंग फैसिलिटीज़ हैं, एडवांस टेस्टिंग फैसिलिटीज़ हैं, वो ही इसको पायदार और बेहतर बनाती हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूं चिक प्लस मोर की, तो चिक अपने सार्फिन को 10+2 years वारंटी ऑफर कर रहा है। इसी तरीके से चिक की हाईली क्वालिफाइड क्वालिटी टीम अपने सार्फिन को बेहतरीन क्वालिटी की प्रोडक्ट फराहम करने के लिए मुसलसल कोशां है। थैंक यू सो मच। तो व्यूवर, जिस तरह के चिक रेफ्रिजरेटर की लॉन्चिंग के हवाले से बात होगी और इसके अलावा इसकी डिफरेंट क्वालिटी चेक्स के बारे में बात होगी, तो एक और बड़ी मज़ेदार चीज़ है वो ये है कि अगर कोई कस्टमर चिक रेफ्रिजरेटर ऑर्डर करता है तो उसको चिक की तरफ से सरप्राइजिंग गिफ्ट दिए जाएंगे। सरप्राइजिंग गिफ्ट क्या है जी? मिस्ट्री बॉक्सेस उनको दिए जाएंगे। जी हाँ, अभी हम लोग मिस्ट्री बॉक्सेस को आप लोगों के सामने अनवेल भी करेंगे कि कस्टमर जो ऑर्डर करेंगे चिक की रेफ्रिजरेटर उनके लिए क्या क्या स्पेशल गिफ्ट्स हैं।